आइए चलिए आपको ले चलते हैं। तो आज अनस हमें जो है ना लिया के शहर की सैर कराने जा रही हैं। अनस आज कहाँ कहाँ जाना है, को पता है? क्या पता है? वहाँ पर जहाँ पर सीधा जाओ, सीधा जाओ गली में मुड़ जाओ। यानी गलियों की सैर करनी है। आज हम सराकी में भी बात करेंगे। चल ठीक कर लोगे सराकी में बात? है। चलो जी चलते हैं, आ जाओ बाइक निकालें फिर चलें। चलो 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 बाइक निकालते हैं फिर चलते हैं। तो अन्ना साहब जो है ना सवार हो चुके हैं बाइक पे। निकलने से पहले हमारी एक आदत है कि हम आयतुल कुर्सी पढ़ के निकलते हैं। तो आयतुल कुर्सी पढ़ के हम अपना सफ़र शुरू करते हैं। आप भी रूटीन बनाएं, जब भी सफ़र पे निकला करें 3 बार आयतुल कुर्सी लाजमी पढ़ी करें। तो चलते हैं फिर आपको रोड दिखाते हैं। अन्ना साहब शहर पे निकल चुके हैं। अन्ना तो अभी कहाँ जा रहे हैं? मैं तो कहता हूँ टूटी टूटी जो पार्क है वहाँ की सैर न करवा है। कहाँ जा रहे हैं? पार्क में जा रहे हैं। मैं तो टूटी टूटी पार्क जा रहे हैं। चलो देखते हैं, कुछ पूरे तो खा लेंगे। वैसे हमारा भैया शहर जो है ना बहुत मज़े का मौसम बना हुआ है आज। अन्ना साहब सवारी पे बैठ के अब जा रहे हैं। हमारी टूटी फूटी सी बाइक है ना। कैसी बाइक है हमारी? टूटी फूटी सी बाइक है। चलो ये जो हमारा कौन सा चौक है नस? भैया भैया का कौन सा चौक है? ये टीडीए चौक है। तो ये जनाब हम पार्क में पहुंच चुके हैं। यहाँ कुछ ख़ास तो है नहीं, लेकिन अन्नस को ये जगह पसंद है। अन्नस को बस एक झूला मिल गया, उस पर राज़ी है। हाँ भाई अन्नस, कैसे हो भाई? मज़े कर रहे हो? जोर से बोला करो ना ताकि आवाज़ तो आए सबको। हाँ ऐसे बोलते हैं। और बताओ अपने बारे में, आज सारा दिन क्या किए? खेला। आगे ट्यूशन भी गए थे? स्कूल भी खुलने वाले हैं अब, है ना? अच्छा वो इस तरह वीडियो भी बनाओगे? वाह जी वाह। क्या करता है? हाँ वहाँ पे है, अभी वहाँ पे कैमरा नहीं लेके जा सकते ना, वो लेडीज बैठी हुई हैं, अच्छा नहीं लगता। अच्छा वीडियो नहीं बना सकते ना उस तरफ, लेडीज बैठी हुई है ना। तो झूले को क्या हो गया? टांगे थक गई हैं, अब नीचे उतरना है। चलो 1 मिनट मैं उतारता हूँ यार। उतर आए हो, बड़ी जल्दी है यार उतरने की। चलो आगे चलते हैं, है ना। थोड़ी सी सराकी तो सुना दो यार, आज सराकी में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। कितना वहना पिए यार, कितना वहना पिए हैं? वहाँ नहीं जा रहा ना, सराकी में बताओ ना। सराकी में बताओ ना कहाँ जा रहे हो? नहीं यार वो स्लाइड वो ख़राब है यार, उसको रहने दे। हाँ उस पर सारी मट्टी वगैरह लगी हुई है। ये तो शावर लगा हुआ है, ये तो किसी दौर में चलता था, बहुत मज़ा आता था यहाँ पे। अब बात तो सुनना इधर यार, इस तरह तो ना किया कर, फिर तो वीडियो देखने वाले क्या कहेंगे यार, अनस बात ही नहीं सुनता है। इधर बता ना कितना महीना पिए यार? कितना? वो वाला झूला यार टूटा हुआ है, यहाँ सिर्फ वॉक करने के लिए है बस, बाकी कुछ भी नहीं है। हाँ कहाँ वैसे कुछ झूला है जो इस पे बैठोगे? दो कुत्ते हैं, कुत्ते क्या कर रहे हैं? किसको खा जाते हैं? बंदों क्यों? आदमखोर कुत्ते हैं कोई? नहीं तो इधर ही पकड़ नहीं लेंगे हम? इधर ही कुत्तों को पकड़ नहीं लेंगे अगर आ भी गए तो? या डर लगता है? पकड़ लेता है? लगता तो नहीं है यार। ये जिन्नस स्लाइड की टॉप पे पहुंच चुका है। इसी साइड से आना, तो इसी साइड से आ जाओ आराम से। ओ हो। हाँ कर लिए शौक पूरा अपना। अन्नस का दिल जो है ना पार्क से बाहर चुका है। फाइनली जो है ना मुझे जो कांटे लगे थे वो मैंने निकाल लिए हैं। अब यहाँ से निकलने का प्रोग्राम है, जल्दी जल्दी निकलते हैं, ये ना होने से फिर मूड बन जाएगा इधर ही रहना है अभी।
ये जी हमारे लिया का रिव्यू है। बस रेस्क्यू का ऑफिस कहाँ बना हुआ है? आगे है। तो आज पार्क में जाके मज़ा तो नहीं आया यार, मुझे तो मज़ा नहीं आया यार। आज आपने भी सही तरह वीडियो नहीं बनाई, वो उसके एप्पल गिर गई है यार। एप्पल गिर गई है उसका, भाई का एप्पल गिर गया। बाइक वाले बाइक का बाइक वाले का एप्पल गिर गया। अच्छा पहले क्या खाता हूँ, ये रेस्क्यू का दफ्तर है यहाँ पे, है ना। ये यहाँ से पौधे मिलते हैं, उसने नजर कह रहा था पौधे मिलते हैं। ये नर्सरी बनी हुई है, रेडी हमारे अंदर जाती थी यार अभी टक्कर होती रही हमारी, है ना। हाँ आपने ब्रेक कर लिया है ब्रेक मार ली थी पहले। ये हमारा जो है ना बैल चौक आ चुका है, लइएगा बैल चौक, लइएगा बैल चौक है। अब रोकना पड़ेगा वरना गिर जाएंगे। बीच में वीडियो में थोड़ी सी रोक दी थी क्योंकि ट्रैफिक बहुत ज़्यादा थी, तो मैंने मुनासिब नहीं समझा इसको जो है ना कंटिन्यू रखूँ। तो आपकी वीडियो दिखा रहा हूँ आपको, है ना। बताओ क्या होता है रास्ते में है? वो देखो क्या जा रहा है, हमने क्या आ रहा है, ट्रैक्टर आ रहा है, ट्रैक्टर नहीं आ रहा, ट्रैक्टर आ रहा है। मज़ा आ रहा है शहर का, बहुत मजा आ रहा है। ये अब हम एक और कॉलोनी में एंटर हो चुके हैं। अब अनस कहाँ जाने का प्रोग्राम है यार? नहर पे नहर दिखाने। यहाँ पे लिया में नहर है, बहुत प्यारा व्यू बना हुआ उसका, वो भी आपको दिखाते हैं। ये कॉलोनी आप देखें, वीडियो भी हम बनाएंगे आपको दिखाएंगे। वीडियो बना के दिखाओगे? मैं लगे तो नहीं दिखाते यार। अच्छा दिखाएंगे, मुँह तो ना बनाओ। ये तो अच्छा जो पहला है ये है नहीं क्या नहीं है? अंदर मान हाँ तुमने को क्या बता रहा था? बता रहा था मैं वीडियो नहीं बनवाता मैं। अच्छा मैंने सूट नहीं पहना हुआ। अच्छा तो था अरे बाहर जब दोस्ते हैं इस साइड पे अब हम नहर पे जा रहे हैं। ये जनाब नहर है यहाँ शहर में, है ना। फेंको आपको उसके अंदर। ना भाई ना मैं तो बैल टक्कर ठोके उड़ के जाऊंगा। कहाँ पे भैंस है? आगे बैठी हुई है। मैं तो भैंस के पास ही फेंकता हूँ तुम्हें। चलते हैं भैंस को दिखाता हूँ, फेंकता हूँ आपको। तो ये जनाब जी वो भैंस बैठी हुई है ना। फेंको आप उसके पास है? नहीं क्यों क्या होता है यार, फेंकने दो ना तो उसको तैर के आ जाना, हाथ लगा के पारी करके। वैसे भी तो आप बाकी जानवरों को पारी करते हो ना, इसको पारी कर लो ना। नहीं आज मैं चैलेंज दिया है उसको, पारी कर लोगे? अगर अंदर छोड़ो कि सर पे हाथ लगा लोगे? डर लगता है? अच्छा वैसे ये पानी साफ नहीं है नहाने के, एक दौर में साफ हो रहा था तब हम नहाते थे। अब तो ये बिल्कुल जो है ना बेकार पानी आ रहा है। बारिशों का बारिशों का पानी हाँ आपको कैसे पता है कि बारिशों का पानी आ रहा है? वो देखिए बच्चा नहा भी रहा, जंप लगाने वाला है। पूरा था ये बैल चलता हुआ आ रहा है, ये ना हमें टक्कर मार दे। निकले हम यहाँ से, अब भागने वाली करते हैं यहाँ से, हैं इधर ही चलता हुआ आ रहा है। चाचू ये भैंस है चाचू की भैंस है इधर। कहाँ जा रहे हो? वो देखो क्या देख रहे हैं? बैल गाय बैल देख रहे हैं। ठीक है ऐसा करते हैं आप, अल्लाह दे रहा है, अल्लाह की खैर करे। रेस दो बाइक चला रहा है भाई, थोड़ी रेस रास्ता करो फिर चला रहे हो। मज़ा आ रहा है ना? नहीं आ रहा? अच्छा भैंस किसकी थी? चाचू चाचू जानने वाला निकला यार, मैंने कहा पता किसकी भैंस है। रेस रास्ता करो ना, कितनी तेज चलानी है रास्ता तो जानने यार। बाकी बंदे इतनी तेज चलाते हैं कौन से बंदे जा रहे हैं जा रहे होते हैं? वो तो बेवकूफ़ होते हैं, हम भी बेवकूफ़ हैं, हम तो रास्ता चलाएंगे। अन्ना साहब इस टाइम जो है ना देहात में दाखिल हो चुके हैं। ये देहात का व्यू है सारा, अभी हम घर जाने वाले हैं। ठीक है अन्ना साहब कैसे इंजॉय कर रहे हो गाँव को? जो है ना वापस चले गए देख में जा ताला ही लगा हुआ है, ये स्विमिंग पूल बना हुआ है।
चलो बताओ तो आज की इतनी वीडियो है। आज की वीडियो इंशाल्लाह की वीडियो बताओ। इंशाल्लाह आपकी वीडियो में बता दूंगी। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कमेंट लाजमी करें। हम आस्ते आस्ते कोशिश करेंगे अच्छी अच्छी वीडियो बनाएं। अभी हमारी जो है ऐसे प्रैक्टिस है, पहली बार अनस ब्लॉग बना रहे हैं, तो आप लोगों ने सपोर्ट लाजमी करनी है। अल्लाह ताला आप सबका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।